ये जो है किलन 1 का है पूरा पैनल। ये जो है किलन 1 का पैनल है। हमें 4 पैनल बनाना है 4 किलन का। तो ये हो गया 1 किलन का, इधर आपको दिख रहा है ये दूसरा किलन का, और इधर आपको बता देते हैं ये जो पूरा सेट है ये तीसरा किलन का है। ठीक है, ये जो होता है रेक होता है खाली वाला, इसे रेक बोलते हैं। ये जो है मॉड्यूल होता है, ये जो है मॉड्यूल होता है। ठीक है, ये खाली वाला रेक होता है, ये मॉड्यूल होता है। मॉड्यूल सेट 1, सेट 2, सेट 3, सेट 4, इस तरीके से 12 सेट है इसमें। तो इसमें अलग अलग होता है। ये जो दिख रहा है भूरा कलर का, ये RTT का है। RTT का कनेक्शन कैसे करते हैं आपको दिखा देते हैं। इस तरीके से करते हैं RTT का कनेक्शन। ये RTT का रहेगा प्लस माइनस, फिर कॉमन रहेगा। तो इस तरीके से ये पूरा का पूरा 36 स्लॉट है, जिसमें से सबका कॉमन अलग से ब्लैक कलर का जो दिख रहा है वो कॉमन है। फिर ये हो गया आपका AI का, आपको दिख रहा होगा, इसका भी कनेक्शन सेम करते हैं इस तरीके से। ये देखिए एक प्लस रहेगा 1 का, प्लस दोनों तरफ प्लस रहेगा, उसके बाद 1 का माइनस रहेगा, ये ब्लैक कलर का माइनस है, इधर भी माइनस रहेगा। इस तरीके से इसका कनेक्शन करते हैं। और ये आ जाता है AO का भी सेम इसी तरीके से कनेक्शन करते हैं। 1 का प्लस का दोनों तरफ प्लस रहेगा, फिर 1 का माइनस रहेगा दोनों तरफ, इस तरीके से इसका कनेक्शन करते हैं। फिर आ जाते हैं DO का क्या होता है, 4 जो रिले कार्ड है इधर आपको दिख रहा है, 1 रिले कार्ड, 2 रिले कार्ड, 3 रिले कार्ड, 4 रिले कार्ड, चारों का एक सेट है। 16 ऊपर 16 नीचे, बीच में 2 कॉमन छूटा हुआ है, वो आपको दिखा देते हैं। ये देखिए ये कॉमन छूटा हुआ है, यहाँ कॉमन 16 तक रहेगा, 17 और 18 कॉमन छूटा हुआ है। इसमें कनेक्शन कैसे करते हैं DO का को दिखा देते हैं। देखिए प्लस में लगाया हुआ है यहाँ पे, +1, +2, +3, 5, +5 में और 8 में, इस तरीके से सबका कनेक्शन इसी तरीके से करते हैं। 4 रिले कार्ड का एक मॉड्यूल का एक सेट होता है, 16 ऊपर 16 नीचे, 32 होता है टोटल। ठीक है, इस तरीके से इसका कनेक्शन हो गया।